हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए एक LG माइक्रोवेव का डेमो लेकर आई हूँ। यदि आपके पास माइक्रोवेव है और आप उसे चलाना तो जानते हैं पर बहुत अच्छी तरह से चलाना जानते हैं, क्योंकि माइक्रोवेव का यूज़ सिर्फ खाना गर्म करने के लिए नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर हम उसका इस्तेमाल करें तो आज जो हमारी जो बिज़ी लाइफ है ना, उसको हमें बहुत ही हेल्प हो जाती है माइक्रोवेव से, क्योंकि हमें उसमें कुछ चलाना वलाना कुछ नहीं करना पड़ता है और बहुत सी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से बन जाती हैं। आज मैं आप लोगों के सबसे पहले, लेकिन आज सिर्फ मैं आप लोगों को सिर्फ डेमो दिखाऊंगी कि वो किस तरह से चलता है, उसमें क्या क्या फंक्शन है। और मैं LG की माइक्रोवेव का डेमो करने वाली हूँ। ये देखिए, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये LG का माइक्रोवेव है ये, और ये 30 लीटर्स का है और ये मुझे 30,000 का मिला है। ये मैंने तो वैसे मार्केट से मतलब ऑफलाइन लिया है, लेकिन अगर आप लोगों को ऑनलाइन खरीदना है तो मैं इसका लिंक आप लोगों को ज़रूर दे दूँगी। तो चल देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या फंक्शन है और मुझे इसमें क्या क्या चीज़ें मिली हैं। सबसे पहले हम इसका पावर ऑन करते हैं। मैं आप लोगों को इसके पास से दिखाती हूँ। ये माइक्रोवेव हो गया। इसमें हमको ये प्लेट्स मिलती है और ये प्लेट्स और ये रिंग मिलती है अलग से। ये रिंग हमको लगानी पड़ती है इस तरह से, उसके बाद हमें प्लेट्स ऐड करनी पड़ती है इस तरह से। फिर ये इस तरह से घूमने लगती है। LG के माइक्रोवेव में सब कुछ यहाँ से इस वाली बटन से सब कुछ, आपको इस वाली बटन से सब कुछ सेट हो जाता है। अगर इसमें 3 मोड हैं, माइक्रो, कन्वेक्शन और ग्रिल। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि किस तरह से हम इन 3 मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी वाली बटन से हमें सब कुछ करना रहता है। सबसे पहले इसमें आता है माइक्रो, और माइक्रो रहता है वाट में। ये देखिए 360 वाट दिखा रहा है। आगे हम इस बटन को घुमाएंगे तो हमारा आगे का मोड आ जाएगा, जैसे कि ग्रिल। ये देखिए, ये आ गया ग्रिल। इसको और आगे घुमाएंगे तो ये आ गया कन्वेक्शन। अब मैं आप लोगों को सबसे पहले इसका माइक्रोवेव कैसे चलाते हैं मोड में, उसको आपको बताती हूँ। ये देखिए, ये हमने माइक्रो किया, स्टार्ट भी बटन दबाई। अब हमें इस पर वॉट डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कितने वॉट पर अपना खाना पकाना है। जैसे इसका सबसे कम वॉट है 180, इसका राइट में घुमाया तो 360 आ गया, और आगे बढ़ाए तो 540 आ गया, और आगे बढ़ाते हैं तो 720 आता है। ये देखिए आ गया। अब हम इसको सबसे हाई पावर पे मैं आपको दिखाती हूँ। स्टार्ट की बटन दबाई। अब हमें जो भी खाना कुक करना है वो हम उसमें रख सकते हैं। मैं आपको पानी गर्म करके दिखाती हूँ। ये हमने पानी गर्म करने रखा। अब वो आपसे टाइम पूछेगा कि आप इसको कितने टाइम के लिए रखना चाहते हैं। तो मैं आप लोगों को आज इसमें सबसे पहले 2 मिनट का टाइम सेट करके दिखाती हूँ। आप कितना भी समय सेट कर सकते हैं। अपना टाइम सेट किया और स्टार्ट की बटन को टैप कर देते हैं। ये देखिए, स्टार्ट की बटन को टैप किया, ये इसकी कुकिंग या गर्म होना हमारा पानी चालू हो गया। ये 2 मिनट के अंदर ही हमारा बहुत अच्छी तरह से पानी गर्म हो जाएगा। और ये मेरा माइक्रोवेव जो है वो चारकोल मॉडल का है। आप देख सकते हैं इसमें चारकोल की रेसिपी भी सेव है। चारकोल मतलब हमें अपने खाने में एक प्रकार से जो कोयले की सौंधी सी स्मेल आती है भुंजे हुए, वो आएगी। पर वो भी सिर्फ हम जब चारकोल में यहाँ इसमें जो रेसिपी फीड है उसको मैं बनाएंगे तब। वैसे कि नॉर्मल कुकिंग में, माइक्रोवेव में या कुकिंग में या कन्वेक्शन या ग्रिल में नहीं आएगी। जब हम इसमें चारकोल में इस्तेमाल करेंगे तब आएगी। देखिए हमारा पानी गर्म हो गया है। ये देखिए, ये 1 मिनट के अंदर ही कितने अच्छी तरह से पानी गर्म हो चुका है। अब मैं आप लोगों को दूसरा मोड, ग्रिल मोड सिखाऊंगी। अब मैंने स्टॉप किया, इसी बीच वाली बटन को आगे बढ़ाया, ये ग्रिल आ गया। ग्रिल में हमें कुछ नहीं करना पड़ता, बस अपना टाइम सेट करिए कि कितने समय के लिए आपको अपना खाना ग्रिल करना है। ये देखिए, टाइम सेट किया और स्टार्ट के बटन को टैप कर दिया। ये चालू हो गया आपका ग्रिल।
हमने स्टॉप दबा दिया। जब आपका खाना पक जाए, अब मैं आप लोगों को उसका कन्वेक्शन मोड दिखाती हूँ। कन्वेक्शन मोड में सब चीज़ की बेकिंग वाली चीज़ें होती हैं, जैसे केक, बिस्किट वगैरह सब, और ये हमारा डिग्री में होता है। जैसे माइक्रोवेव वॉट में होता है, उसी तरह कन्वेक्शन डिग्री में होता है। तो सबसे पहले आपको डिग्री डिसाइड करनी पड़ती है कि आपको किस डिग्री में अपना खाना पकाना है या कोई भी चीज़ें बेक करनी है। इसका सबसे हाई पावर 230 रहता है और सबसे कम पावर इसका 100 डिग्री रहता है। और इसमें प्रीहीट करना बहुत ज़रूरी होता है। प्रीहीट के लिए इसी स्टार्ट की बटन को हमें 2 बार टैप करना पड़ता है। 1 और जब प्रीहीट हो जाएगा तो बीप की आवाज़ खुद से ही आ जाएगी। फिर उसके बाद हमको स्टॉप नहीं करना रहता, मैं अभी स्टॉप करके बता रही हूँ आपको। अपना टाइम डिसाइड करें, स्टार्ट पे बटन को दबाएं और आपका कन्वेक्शन मोड चालू हो जाता है, आपकी बेकिंग चालू हो जाती है। और ये देखिए, मैं आपको पूरा माइक्रोवेव दिखा देती हूँ। इसमें 301 के ऑटो कुक के मेनू दिए हुए हैं और हमें इसमें चारकोल की लाइटिंग वेब पे 10 ईयर की गारंटी भी दी गई है। और ये जो ऑटो मेनू है वो इन बटनों से ऑपरेट होते हैं, वो बीच वाली गोल वाली बटन से नहीं, इन बटनों से ऑपरेट होते हैं। ये देखिए, इसमें सब कुछ दिया गया है और यहाँ पर भी दिया रहता है कि आपको इसमें क्या क्या मिलता है। ये देखिए, इसमें हमें 3 कुकी क्लासेस फ्री भी मिलती है LG के माइक्रोवेव लेने पर। ये देखिए, लिखा भी है। ये हमें रेसिपी बुक भी मिलती है और स्टार्टर किट भी मिलती है, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। और जो ऑटो मेनू रहता है वो आपको मैं चला के दिखाती हूँ कि किस तरह से रहता है। जैसे इसमें बहुत सारी हैं, इंडियन रेसिपी है। इसमें देखो सब, जब मैंने इंडियन रेसिपी पे किया तो ये आ गया। मेनू डिसाइड करने के लिए बोला कि आपको कौन सा मेनू डिसाइड करना है इतने सारों में से। ये इतनी चीज़ दी हैं, 6 चीज़ दी हैं। तो मैं इसमें सबसे पहले मेन्यू डिसाइड करना पड़ेगा आपको कि कौन सा करना है। जैसे इंडियन ब्रेकफास्ट है, मैं आप लोगों को करके दिखाती हूँ। इसमें लिखा है टर्न डायल टू सेलेक्ट मीनू। सबसे पहले इसका मीनू डिसाइड करते हैं हमें कौन सा चाहिए। चलिए मैं कौन सा लेती हूँ, ये वाला 24 वाला। ये हमें इसमें पूछ रहा है कि किस नंबर की, मतलब इस मीनू में बहुत सारे हैं, 1 2 3 में हर चीज़ अलग अलग है कि 1 में क्या है, पराठा है या दूसरे में ढोकला है ऐसे। तो मैंने इसका 3 नंबर का अप्पे वाले में सिलेक्ट कर दिया। अब हमें स्टार्ट की बटन को दबाएंगे। अप्पे सेट किया, गोल वाली बटन से स्टार्ट की बटन को टैप किया। अब वो आपसे पूछेगा कि कितनी क्वांटिटी में आपको इसमें पकाना है। तो मैं इसकी क्वांटिटी 1 पीस कर देती हूँ और हमें स्टार्ट की बटन को फिर से टैप कर देना है और आपकी कुकिंग चालू हो जाएगी। और जब वो कुक हो जाएगा वो खुद से बीप की आवाज़ देगा और आपके अप्पे तैयार हो जाएंगे। अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि इसमें हमें क्या क्या स्टार्टर किट मिली हुई है। ये हमें इडली का पकाने का ये इस तरह से सामान मिला हुआ है। इसमें चावल भी पका सकते हैं और इसमें ये ढोकला पकाने के लिए मिलता है। और ये कुछ इस तरह से सींचे मिली हैं जो हमें ग्रिल और कन्वेक्शन में इस्तेमाल करते हैं। और ये यहाँ पर इस तरह से लग जाता है और ये चारों तरफ से घूमता है, जिसमें हम टिक्के वगैरह, तंदूरी चिकन वगैरह पका सकते हैं। और मुझे आगे इसमें आपको दिखाती हूँ, मुझे एग उबालने के लिए भी एक अलग से पॉट मिला हुआ है। ये 32 लीटर का है, इसीलिए इस लाइन में इतनी सारी चीज़ें मिली हैं। लीटर जैसे भी कम होता जाता है थोड़े सा कम हो जाता है। ये एग उबालने के लिए दिया गया है। और ये आगे ये जो प्लेट दिखाऊंगी, ये प्लेट दी गई हुई है, इसमें आप नान, पराठा वगैरह सब सेक सकते हैं। और ये 2 रैक देते हैं, अपर रैक और लोअर रैक। ये सभी माइक्रोवेव में देते हैं, चाहे वो कितने भी लीटर का हो, ये कंपलसरी होता है। ये सिर्फ हमें माइक्रो मोड में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, इसको कन्वेक्शन और ग्रिल में सब में इस्तेमाल कर सकते हैं। बस फ्रेंड, आज का वीडियो यहीं तक। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू सो मच। बाय बाय।